चिकन पॉक्स एक वायरल इन्फेक्शन है जिसमें खुजली और फ्लू जैसे लक्षण सामने आते हैं। आमतौर पर चिकन पॉक्स की समस्या बच्चों को ज्यादा होती है। चिकन पॉक्स के उपचार में दवाओं के साथ साथ कुछ घरेलू नुस्खे भी काम आ सकते हैं। यहाँ हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपायों के बारे में बता रहे हैं जो इन्फेक्शन से लड़ने के लिए बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ाएंगे और उसे जल्दी ठीक करने में मदद करेंगे। जैसे कैलामाइन लोशन खुजली को कम करने में मदद कर सकता है। इस लोशन में स्किन को ठंडक और राहत पहुंचाने वाले गुण होते हैं। रुई के फाहे से कैलामाइन लोशन को खुजली वाली जगह पर लगाएं। इसके अलावा ओटमील बाथ से चिकन पॉक्स में खुजली से राहत मिल सकती है। आप घर पर भी ओटमील बाथ तैयार कर सकते हैं।